हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर स्नोरिंग या खराटे की होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम जानेंगे खराटे क्या है, खराटे आने के कारण क्या है या वजह क्या है, या हम खराटे क्यों लेते हैं, खराटे से बचाव कैसे करें और प्रिवेंशन ऑफ स्नोरिंग, और जानेंगे खराटे की होम्योपैथिक इलाज क्या है। स्नोरिंग या खराटे क्या होता है दोस्तों? रात को सोते समय एक सीटी की आवाज़ जो हमारे गले से होते हुए नाक से बाहर निकलती है, हम उसे खराटे या स्नोरिंग बोलते हैं। खराटे आने की वजह और कारण क्या है? तो दोस्तों, जब हम सोते हैं तो और नींद के दौरान जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, तब हमारी गर्दन और सिर के सॉफ्ट टिश्यू यानी मुलायम ऊतकों के रिलैक्स होने के कारण इनमें कंपन होता है, जिस वजह से हमें खराटे आते हैं। ये मुलायम ऊतक हमारे नाक के रास्ते, टॉन्सिल और मुंह के ऊपरी हिस्से में होते हैं। कुछ अन्य कारण भी हैं जिनकी वजह से खराटे आते हैं। पहला, मोटापा। अगर आप ज़्यादा मोटे हैं तो आपको खराटे आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। दूसरा, शराब का सेवन। अगर आप शाम को सोने से पहले शराब का सेवन करते हैं तो सॉफ्ट टिश्यूज़ के रिलैक्स होने के कारण खराटे आते हैं। नाक से वायु मार्ग में रुकावट। अगर आपको साइनस है तो खराटे आते हैं, या सर्दी जुकाम है तो भी खराटे आ सकते हैं। खराटे आने के लक्षण यानी स्नोरिंग के सिम्टम्स क्या हैं? खराटे को अक्सर नींद के डिसऑर्डर के साथ जोड़ा जाता है, जिसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया भी बोलते हैं। हालांकि ज़रूरी नहीं है कि हर कोई जो खराटे भरता हो उसे ये डिसऑर्डर हो। अब बात करते हैं प्रिवेंशन ऑफ स्नोरिंग यानी खराटों से बचाव। पहला है मोटापा कम करें। दूसरा, एक तरफ मुंह करके सोएं। नाक की रुकावटों का इलाज करें। चौथा, नेज़ल स्ट्रिप्स का प्रयोग करें। पांचवा, अल्कोहल और अन्य नशीले पदार्थों से बचें। छठा है धूम्रपान ना करें। सातवां, पर्याप्त नींद लें। अब बात करते हैं खराटे की होम्योपैथिक ट्रीटमेंट क्या है, यानी खराटों के लिए होम्योपैथिक दवाओं के बारे में जानते हैं। पहली दवा है WL-45 ड्रॉप्स या फिर एंटी स्नोरिंग ड्रॉप्स। आप इस ड्रॉप को दिन में 3 बार 10 से 15 बूंद यूज़ करें। ये स्नोरिंग की एक बहुत ही अच्छी दवा है। दूसरी दवा है स्ट्रामोनियम 30CH। स्ट्रामोनियम 30CH के लक्षण हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा रिलीजियस हैं और भगवान को ज़्यादा मानने वाले हैं तो स्ट्रामोनियम 30 आपके लिए बहुत अच्छी दवा है और ये बहुत इफ़ेक्टिव है। आप इसे 2-2 बूंद दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। तीसरी दवा है इग्निशिया अमारा 200CH। अगर आपको किसी चीज़ से भय लगता है या डर लगता है और साथ में स्नोरिंग होती है और नींद नहीं आती, या फिर 12 बजे के बाद नींद आती है, तो आपके लिए इग्निशिया अमारा 200CH बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है। आप इसको रात में 2 बूंद इस्तेमाल करें। चौथी दवा है चाइना ऑफ 30CH। इसका सिम्टम या लक्षण है आपको कमज़ोरी रहेगी और रात में बहुत ज़्यादा गहरी नींद में रहेंगे, तब आपको स्नोरिंग होगी। अगर ऐसा है तो आप इसे 2-2 बूंद दिन में 3 बार डायरेक्ट यूज़ करें। डायरेक्ट टंग पे आप इसे ले सकते हैं। पांचवी दवा है एंटियम टार्ट 30CH। इसके लक्षण हैं, अगर आपको कफ ज़्यादा बनता है और इसकी वजह से खराटे आते हैं या फिर स्नोरिंग होती है, तो एंटियम टार्ट 30CH को आप 2-2 ड्रॉप दिन में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। छठी और आखिरी दवा है हायोसिमस 30CH। हायोसिमस के लक्षण हैं, अगर आप ज़्यादा झगड़ालू हैं और स्नोरिंग होती है, बहुत ज़्यादा लाउड स्नोरिंग होती है, तो आप हायोसिमस 30CH को दिन में 2 बार 2-2 बूंद करके इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, जितनी भी दवाएं स्नोरिंग के लिए या खराटे के लिए यहाँ पे हमने जानी है, अगर आपका उनमें से किसी के साथ भी सिम्टम्स मैच करते हैं तो आप WL-45 यानी एंटी स्नोरिंग ड्रॉप के साथ उस दवा को भी यूज़ करें जिससे आपका सिम्टम मैच करता है। मान लो आपका सिम्टम स्ट्रामोनियम 30CH के साथ मैच कर रहा है तो स्ट्रामोनियम 30CH और WL-45 को भी यूज़ करें। ऐसे ही सारी दवाइयों से अपना आप लक्षण मैच करें और WL-45 के साथ सिर्फ उसी दवा को यूज़ करें। लक्षणों के आधार पर आप
इन दवाइयों का इस्तेमाल करें तो आपकी खराटे या स्नोरिंग की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इन सभी दवाओं का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इसे चेक करें और इसके सिम्टम्स के बारे में भी जान सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियो मैं डालूँ वो आप तक पहले पहुंच पाए। थैंक यू।